إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون دوستو بھائیو بزرگو ربیع الاول کا مہینہ ہے میلاد النبی کی جلسے دھوم دھام شان ایک طرف دوسری طرف پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین تحقیر بے عزتی بدنامی ایک طوفان اس کا چل پڑا ہے ایسے میں میرے دوستوں اور بھائیوں ہمیں اس خطبے میں کیا سننا چاہیے کیا بولنا چاہیے یہ میرے لیے مسئلہ ہے بہرحال میرے دوستوں اور بھائیوں میں آپ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت بڑے بزرگیت آخر کیوں ہے اس سلسلے میں ہلکی پھلکی کچھ باتیں ہم کرنے کی کوشش کریں گے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اگر ایک بات ہو تو نبی کی ایک خطبے میں بیان کی جا سکتی ہے اللہ تعالیٰ نے نبی کی تربیت نبی کی تعلیم الم نشرح لک صدرک نبی کے دل اور نبی کے سینے کے متعلق نبی کی پروان ووجدک ضالا فہدا نبی کی محبت ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی نبی کے چلنے پھرنے اٹھنے بیٹھنے کی گواہی انک لعلی خلق عظیم کیا کچھ نہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہاں تک اللہ نے کہہ دیا قرآن کے متعلق تو کسی کی شکایت نہیں ہے نہ کسی کو دم ہے چاہے غیر مسلم ہو کہ مسلمان آ کے ٹہر کے بول سکیں کہ تمہارا قرآن غلط ہے تو وہ تو ہمت نہیں ہے اس قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ سورہ اعراف کی آیت میں اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرَنَّ قَالَ أَقْرَرْتُمْ وَأَشْهَدْنَا عَلَى ذَلِكَ وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ اللہ تعالیٰ من النبیین پورے انبیاء سے یہ وعدہ لیتا تھا یہ میثاق لیتا تھا کہ جب اللہ پہ وہ ایمان لائے اور اس کو مان لیا کہ جب تمہارے پاس ایک رسول آیا لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ تم اس پہ یقیناً ایمان لاؤ گے وَلَتَنصُرُنَّ اس کی مدد کرو گے تو سارے انبیاء نے کہا اقررنا واشهدنا على ذلك سبحان اللہ ہر نبی سے اللہ تعالیٰ نے یہ وعدہ لیا تھا اللہ تعالیٰ نے یہ میثاق لیا تھا عیسیٰ سے بھی موسیٰ سے بھی ابراہیم سے بھی آدم سے بھی نوح سے بھی رسول ایک رسول آئیں گے لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ تم اس پہ ایمان لاؤ گے وَلَتَنصُرُنَّ قَالَ اقررنا واشهدنا على ذلك تو انہوں نے اس کو مان لیا تھا تو میرے نبی اگر آدم کے زمانے میں بھیجے جاتے تو آدم علیہ السلام اس میں ایمان لا لیتے اور میرے نبی اگر ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں بھیجے جاتے تو اس پہ ایمان لا ابراہیم علیہ السلام ایمان لا لیتے
इसीलिए बाज़ दफ़ा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि देखो मैं तवाज़ो से रहता हूँ, मुझे मैं फ़ख्र नहीं करता हूँ और ना किसी को इजाज़त देता हूँ कि फ़ख्र करे मेरे मुतालिक, लेकिन हकीकत को बयान करना है। लौका नमूसा हयन लमा वसीआहु इल्ला इत्तबाई, सुनो मूसा अगर ज़िंदा होते तो मूसा को भी कोई गुंजाइश नहीं थी इल्ला कि वो मेरी इत्तबा करें, इल्ला कि वो मेरी इत्तबा करें। नबी अकरम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हकीकत बयान करते हुए ईसा के मुतालिक बयान फरमाया कि यंज़िलु ईसा इब्न मरियम, कि तुम्हारे दरमियान में ईसा बिन मरियम आने वाले हैं, यख्तुलु अल-खिंज़ीर, बद जानवर खिंजीर ख़त्म कर देंगे, वयक्सुरु अस-सलीब, क्रास तोड़ देंगे दुनिया से निकाल देंगे, वला यक़बलु अल-जिज़्या, के मुसलमानों के अंदर में रहने की इजाज़त नहीं होगी, सिर्फ ईमान होगा या तो कुफ्र होगा। यंज़िलु ईसा इब्न मरियम अदलन मुक़सिता, सही हदीसों में है, जिस वक्त उतरेंगे फजर की नमाज के टाइम पे मुसलमानों के लीडर होंगे महदी रहमतुल्लाहि अलैह। तो जब देखें ईसा अलैहिस्सलाम आ गए तो नमाज को जाते जाते पीछे हटते हैं, तो ईसा अलैहिस्सलाम बोलते हैं नहीं तुम पढ़ाओ, तुम एक दूसरे के लिए इमाम बना के भेजोगे और अल्लाह के रसूल के मुत्तबे के पीछे ईसा अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ेंगे। ये मेरे नबी अकरम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत थी, शान थी, ये उनकी बुजुर्गी थी। अफसोस के दोस्तों और भाइयों, हम लोगों ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने के बाद रिप्रेजेंटेशन दुनिया के सामने हमने गलत किया। लोग नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को बाद में देखते हैं, पहले हमारे अखलाक और आदाब को देखते हैं, पहले हमारे अखलाक और आदाब को देखते हैं, ये मसला रह गया हम लोगों का। मेरे दोस्तों और मेरे भाइयों, प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने वाले इस दुनिया में भी बाइज्जत, आखिरत में भी बाइज्जत। कामयाबी चाहिए मेरे नबी को मान लो, इज्जत चाहिए, तरक्की चाहिए मेरे नबी के तरीक़े पे चलो फिर तुमको इज्जत मिलेगी। क्या चाहिए तुमको? सेहत चाहिए, मेरे नबी के तरीक़े को मान लो, सेहत अच्छी। सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला ये खुतबे में हर जगह हम लोग पढ़ते हैं, लेकिन वो खुतबे में ही हो गया, बयान के लिए हो गया, उसके बाद बिरयानी खाने का मसला शुरू हमारे पास। हर शादी में पढ़ते हो मैं युतिअल्लाह व रसूला फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा, जो अल्लाह की इताअत रसूलुल्लाह की इताअत करेगा, रसूलुल्लाह के मानेगा, उनके तरीक़े पे चलेगा, फ़ौज़न फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा, छोटी कामयाबी नहीं, 50 नंबर से, 40% से, 45-50% से नहीं, 100% से कामयाबी, फ़ौज़न अज़ीमा, एक्सेलेंस। हम लोग ये खुतबे में पढ़ते हो, खुतबे निकाह में, उसके बाद खलास मसला ख़त्म, पढ़ लिए भाई बीवी हलाल हो गई, चलो उसके बाद अपने को जो करना है करो, उसके बाद की सुन्नतें ख़त्म, खाली वो कबिल तो कबूल किया तक सुन्नत ख़त्म, उसके बाद सब अपनी मनमाही, चाहे बिदतें हों चाहे ख्वाहिश परस्ती हो जो भी हो, मेरे नबी के सुन्नत को तो उठा के रख दिए ताकों में। क्या चाहिए बोलो, चैलेंज करो, क्या चाहिए? सेहत चाहिए, सेहत चाहिए, नहीं चाहिए सेहत? पढ़ लो नबी अकरम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सोने का तरीका, खाने का तरीका, पाकी का तरीका, वजू कैसा करते? 5 दफा हाथों को अच्छा सा धोना, खिलाल करना, कोरोना वायरस आ गया तो लोगों को पता चला हाथ कैसा धोना, और 1400 साल पहले मेरे नबी ने सिखा दिया था वजू कैसा करना, चेहरा धोना, बाहर जाके आए तो हाथ जो जो चीज़ें बाहर रहती, पैर और हाथ, आपका चेहरा, और बीमारी को ये जो कपड़ा हम लोग लगा लेके फिर देना ये नाक और मुंह, तो उसको 3 मरतबा खकार खकार के अच्छा से धोना, नाक में पानी डाल के, ना ईसाइत सिखाई लोगों को 5 दफ़ा नाक धोना, ना हिंदुज़म सिखाया
ना क्रिश्चियन सिखाया। हाँ वो सुबह में उठ के पानी नहाना सिखा दिया उन लोगों को, उनके पास कुछ जो है ना साइंटिफिक चीज़ें हैं, कुछ तजुर्बात की चीज़ें हैं, बच्चे सुबह में उठ के पानी नहा ले तो फ्रेश हो जाते, ये होगा। मेरे नबी ने तो बहुत कुछ सिखाया और बहुत सिंपल सिखाया, सुबह में उठ के रोज़ाना पानी नहाना, कभी सरमा है, कभी विंटर है, कभी तबीयत ख़राब है, कभी बीमारी मुमकिन है या नहीं है, लेकिन मेरे नबी ने दूसरे तरीके से सिखा दिया। सेहत की बात अगर करूँ मैं तो फिर यहाँ पे दसियों खुतबे मुझे देना पड़ेगा नबी अकरम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे नबी ने फरमाया कि मिसवाक करते रहो, 10 चीज़ें का ख्याल रखो, कुल्ली करो, नाक साफ करते रहो, मिसवाक, खुशबू, हाँ ये बाल, मूंछ के बाल काटते रहो, दाढ़ी को ज़रा सा बड़ी कर लेना, और गुस्लुल बराजी, नाखून न निकालना, जाके देखो नाखून निकालने की साइंटिफिक सिस्टम पे अगर बात करूँ तो बात लंबी हो जाए। इंसान खुजाता किससे है? नाखूनों से। पैसे गिर गए तो उठाता किससे है? अगर नाखून निकाल दिया जाए तो आपका गोश्त मुड़ते रहता, पकड़ के चीज़ उठा नहीं सकते, नाखूनों से ऐसा उठाता। हाँ अगर बर्तन धो रही तो वहाँ पे जहाँ जहाँ पे घट चीज़ें गंदगी लग गई खुजाने के लिए नाखून का इस्तेमाल करता, तो नाखून जो है ना सोर्स ऑफ बैक्टीरिया बहुत ज़्यादा। यहाँ पे नाखूनों में क्या चीज़ होती है? बीमारियाँ होती हैं, बैक्टीरिया जिसको कहते हैं, आँखों से नज़र नहीं आती, दूरबीन से नज़र आती हैं ये नाखून। मेरे वक्त का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे नबी ने वक्त बयान कर दिया, टाइम दे दिया। हैं कितने दिन? मैक्सिमम रखना है तो 40 दिन, उससे ज़्यादा नहीं, 40 दिन तक खलास नाखून अगर रहें, 40 दिन के बाद मेरे नबी की सुन्नत के खिलाफ, मन रगिब अन सुन्नति फलैस मिन्नी, वो मेरे तरीके पे नहीं है, फिर मेरी सुन्नत को छोड़ने वाला मेरा मानने वाला कहाँ है, मुझे चाहने वाला कहाँ है, मेरे तरीके पे चलने वाला कहाँ है। मेरे दोस्तों सुभान अल्लाह, मिसवाक, तो आपको मालूम है कि थूक इंसान का कितना पावरफुल होता है? अगर आप चबाए बगैर गोश्त ऐसा निकले तो एक दिन दो दिन के बाद आपका खाना हजम नहीं होता, ख़राब हो जाता, सड़ जाता, मर जाते आप। इसीलिए डॉक्टर्स बोलते, हकीम बोलते, तजुर्बेकार लोग बोलते, चावल खाना लेने के बाद, चावल लेने के बाद, गोश्त लेने के बाद क्या करना उसको? बहुत चाबना। क्यों चाबना? चाबने से वो पीसे जाता, पाउडर बनता, वो एक अलग बात है, लेकिन उसके अंदर हमारे जो थूक जो लुआब होता ना वो मिलता है ना, वो केमिकल वो मिलने से वो जाके वो हजम होता है, अगर निगलेंगे आप तो नहीं होगा चाबने के सिलसिले में। तो इसीलिए चाबने से, मिसवाक से क्या होता है, ये आपके जो मसोड़े और दांतों के बीच की जो जगह होती है ना, जो भी आप खाते हैं वहाँ पे थोड़ा भी अगर फंस जाता एक दिन दो दिन के बाद वो सड़ने लगता, फिर बैक्टीरिया होता, बदबू हो जाती। क्यों? इसलिए कि हमारे केमिकल उतने पावरफुल रहते हैं बॉडी के। बड़े बड़े गोश्त को, ऊंट के गोश्त को, बकरे के गोश्त को कितने किलो हजम कर लिए माशाल्लाह से, वो भी मैं कहाँ बयान दे रहा हूँ आप लोगों को मालूम है। गायों के गायें क़यामत में निकलने वाले पेटों से फुल, पूरा हजम हो रहा है, इतना पावरफुल है ये थूक। तो अगर इसको साफ ना रखा जाए तो इंसान के बीमारियां, अल्सर सब हो जाता। मेरे नबी हमेशा मिसवाक का हुक्म देते थे, मिसवाक करते थे, साफ मुंह में बदबू नहीं आना। अगर किसी के मुंह में बदबू आ गई तो उसके ऊपर फर्ज है मिसवाक करना, वरना तो सुन्नत ही है, खाली सवाब है। इंद तगयुरी राइहतिल फम वजब सिवाक, जब मुंह का मजा बदला। मेरे दोस्तों और भाइयों, मैं आप लोगों को एक मैसेज देने के लिए आ रहा हूं। मेरे नबी कितने अजीम थे, इसलिए अजीम नहीं थे कि बड़े बादशाह थे, इसलिए अजीम नहीं थे कि बड़े पहलवान थे, इसलिए अजीम नहीं थे कि बड़े ताकतवर थे, इसलिए अजीम नहीं थे कि ताजमहल और उन्होंने जो है ना सूरमा। मेरे नबी इसलिए अजीम थे कि इंसानियत को जीना कामयाबी का रास्ता, दुनिया और आखिरत में उनकी आराम के लिए जो कुछ हो सकता था वो सिखाने के लिए आए थे और सिखा के चले गए। उमर सलामीन, अल्लाह ने कह दिया कि नबी की जात को हमने इंसानियत के लिए रहमत बना के भेज दिया। क्या नहीं सिखाया मेरे नबी ने? लोग आज फैशन के नाम पे कुछ सिखाते हैं, फिर सेहत के नाम पे कुछ सिखाते हैं,
सेहत के नाम पे कुछ सिखाते हैं। आज आप जाके क्रेसेंट हॉस्पिटल में देख लीजिए, एक मर्तबा में गया मेरे बच्चे के खतना के लिए, तो अपॉइंटमेंट नहीं है। मैं बोला इतने मुसलमान? बोले नहीं, बोले 90% नॉन मुस्लिम है, खतना करा रहे हैं। मैं चेन्नई के क्रिसेंट की वो मिसापेट के पास जो है उसकी बात कर रहा हूँ। मैं यूएसए न्यूयॉर्क जहाँ पे डेवलपमेंट कंट्रीज जिन्होंने साइंस रिसर्च ज़्यादा कर लिया उनकी मैं बात नहीं कर रहा हूँ। वहाँ पे तो 100% जो है ना खतना का रिवाज हो गया। क्यों? कि इंसान अगर खतना ना करे तो पेशाब के खतरे फंस जाते हैं, सफाई सही नहीं होती, कैंसर आम हो गया। तो फिर लौट के आ गए, खतना कराते हैं। मेरे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बगैर कैंसर के सिखा दिया था। तुम लोग तो हजारों लोगों को कैंसर लगा लगा के, रिसर्च कर कर के, तकलीफें उठा उठा के, लेबॉरेटरी में पैसा खर्चा कर कर के सीखे। मेरे नबी तो फ्री में सिखा दिया। मेरे नबी ने किस में सिखा दिया? फ्री में सिखा दिया। अरे फ्री में भी सिखा दिया और चार्ज भी नहीं किया, कुछ भी चार्ज किया सिखाने के लिए? ओमा असलकुम अलैहि मिन अजरिन इन अजरिया इल्ला अल्लाह। मुझे आपसे नोट चाहिए ना वोट चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए मुझसे, कुछ भी नहीं मांगा मेरे नबी ने। बोले कि मैं अल्लाह से ले लूंगा, और देखो मुझे कुछ ना चाहिए, तुमको फायदा है ना, लेकिन तुम लोग करोगे तो मेरा रब तुमको जन्नत देगा, उल्टा एहसान क्या करेगा, तुमको सवाब देगा, जन्नत देगा, उल्टा देगा। अजीब, ये कैसे नबी है मुझे समझ में नहीं आया। हमारे फायदे का सिखाते हैं, कोई चार्ज भी नहीं करते, और फिर उल्टा हमको बोलते हैं कि करो तुमको सवाब मिलता, जन्नत मिलती, बरकत मिलती, रहमत मिलती, खुशियां आते, फकद फाज फौजन अजीमा, तुमको कामयाबी मिलेगी इस दुनिया में। तम लिकुल अरब वल अजम, अजी मेरी बात मान लो, अरबों को मुखातब करके मेरे नबी कहते हैं मक्के वालों को कि देखो कुल ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, मेरी बात मान लो बाबा, मेरी बात मान लो। तमलिकुल अरब वल अजम, अरब के और अजम के तुम बादशाह बन जाओगे। लेकिन माना नहीं उन लोगों ने। लेकिन जब माना तो फिर अरब के भी बादशाह थे, फिर ईरान के भी थे, फिर इराक के भी थे, फिर सीरिया के भी थे, फिर लबनान के भी थे, फिर इजिप्ट के भी थे, फिर ट्यूनिस के भी थे, फिर जजायर के भी थे, फिर रशिया के भी थे, फिर अज़रबैजान के भी थे, फिर अफगानिस्तान के भी थे। वहां वहां तक पहुंची मेरे नबी के मानने वालों की हुकूमत, जहां जहां तक जो है ना सूरज था इंसानियत थी। और जब पैसों में, दौलत में, पोजिशन में, मुल्क में उन्होंने मेरे नबी को छोड़ना शुरू किया तो उनकी हुकूमतें सिमटती हुई आ गई, और हालत यहां तक पहुंच गई कि अब मेरे नबी पे कोई लोग कुछ भी कह देते हैं तो हमारे पास दम भी नहीं है, खम भी नहीं है कि उनको डरा सकें, एक फोन करके बोल सकें कि हट जाना चाहिए नहीं तो दूसरे दिन हमारी फौजें आ जाएंगी। नहीं, चले गए, खत्म हो गए। मेरे दोस्तों और भाइयों, नबी अकरम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए रहमत, उमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह सिखाया हमको मिसवाक के मुतालिक, सेहत, सफाई, पेशाब करके धोना, कोई नहीं सिखाया था इस दुनिया में। और आज दुनिया में साइंटिफिक लोगों को मालूम है कि इससे इतने बीमारियां आती है, उतने बीमारियां आती है, थूकने की भी इजाजत नहीं, मत थूको इधर उधर, पेशाब तो दूर की बात है। वो जमाने में मेरे नबी ने सिखा दिया था। मेरे नबी ने कहा कि कितने आदाब आपने पेशाब जो कि रोजाना इंसान को जरूरत पड़ती है उससे सिखाए, कि जिस्म पे ना पड़े, पड़े तो धो दिया जाए, बहते पानी में, तालाब में, पानी में कहीं पेशाब ना करो। हम लोगों ने तो पानी की, चेन्नई में लोग पानी नहीं है बोल के रोते रहते हैं पानी की किल्लत का, चेन्नई में नहीं, बेंगलोर में, हैदराबाद में, हर जगह ही। इन लोगों ने क्या किया पेशाब, इन लोगों ने पूरे सिटी की जो है ना, पूरी सिटी का गंदगी पूरी जो है ना नदियों में मिला दिया, नदियां खराब, पानी खराब। काश के मेरे नबी की सुन्नत पे अमल किए होते, पूरी की पूरी नदियों को इन लोगों ने गंदगी से भर दिया। मेरे दोस्तों और भाइयों, नबी अकरम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें, आपकी तालीमात को थोड़ा सा सोचो, थोड़ा सा देखो, कितने अजीम थे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब अल्लाह ताला ने फरमाया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
कि एक सहाबी सलमान अल फारसी, को यहूदियों ने ताना मारा, अरे तुम्हारा नबी क्या है जी, हमाम को जाना कैसा, धोना कैसा सिखाता, नहीं नहीं तुम्हारा आदमी हर चीज तुम लोगों को सिखाता, ये सिखाता वो सिखाता, क्या है जी ये छोटा आदमी के छोटी बातें सिखाता। तो सलमान रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा अरे कमबख्तो बेवकूफो, हमारे नबी हमारे लिए बाप से ज्यादा का दर्जा रखते हैं, मुरब्बी का दर्जा रखते हैं, हमको फारिग होने के बाद कैसे धोना कैसे साफ करना वो भी सिखाते हैं। और लोगों को नहीं मालूम था, लोग नहीं धोते थे और आज भी नहीं धोते लोग। अगर आप फ्रांस चले जाएं, जिस फ्रांस की बात कर रहे हैं, मेरा एक दोस्त मुझे बता रहा था कि दुनिया के सबसे गंदे तरीन इंसान यूरोपियन, उसमें खसूसी तौर से फ्रेंच को जाना आना था इसलिए कि अफ्रीका के इलाकों में फ्रांस का कब्जा था, जजायर सेनेगाल मोरिटानिया वगैरह के इलाके में, अफ्रीकन कंट्रीज में, बोले इंतहा ही गंदे, बोले क्यों, हमेशा ठंडिक रहती तो पानी नहीं इस्तेमाल करते, क्या इस्तेमाल करते, टिश्यूस इस्तेमाल करते, फारिग होकर भी टिश्यू, यूरिन पर पेशाब करके भी टिश्यू डाल दे, एक हफ्ता दो हफ्ते टिश्यू, तो उसके बाद क्या होता, बदबू आती, तो इसीलिए वो लोग क्या करते हैं, वो बदबू को छुपाने के लिए परफ्यूम्स बनाते हैं, दुनिया के सबसे कीमती बेहतरीन पावरफुल परफ्यूम्स फ्रांस के होते हैं। हम लोग समझते हैं जबरदस्त, जबरदस्त नहीं है, बहुत बड़ी गंदगी को छुपाने के लिए, बदबूदार गंदगी को छुपाने के लिए बहुत ताकतवर परफ्यूम की जरूरत पड़ती है। मेरा एक दोस्त बताया कि एक मरतबा मैं ट्रेन में सफर कर रहा था और इत्तेफाक से करंट चले गया, तो एसी भी नहीं, फैन भी नहीं, एग्जॉस्ट फैन भी नहीं, बोला गंदगी से मर जाने वाला था। अफ्रीकन दोस्त, आप बोलेंगे अफ्रीकन तो मालूम है आपको उतने ज्यादा हाईली क्वालिफाइड या है कि बहुत ज्यादा डेवलप कंट्रीज भी नहीं है, बोला मर जाना था क्या, सब पैखाने की गंदगी, क्या सब टिश्यू पोछ पोछ के सब टिश्यू के डब्बों में डाल दिया, अब फैन एग्जॉस्ट फैन बंद हो गया, क्या काम आते हैं पावरफुल, ये हाल है इन लोगों का, मैं आज की बात कर रहा हूँ। मेरे दोस्तों, सस्ते में फ्री में हम लोग सलम के एरियो में छोटे घरों में झोपड़ियों में रहने वालों को भी नबी ने क्या क्या सिखा दिया, काश कि हम झोपड़ियों में भी रहें लेकिन सुन्नतों पर अमल कर ले। हम पेशाब से धो लेते हैं, हमारे घर में पेशाब की बो नहीं, बच्चा पेशाब करा फौरी धो दो, हमारे घरों में पेशाबों की बो नहीं है, बड़े बड़े एयरपोर्टों में कभी किसी वजह से कुछ आगे पीछे हो जाता, ठहर नहीं सकते आप, लेकिन मुसलमानों के झोपड़ियों के घरों में भी जो है ना गंदगी की बोली आती है। अत्तहूर शत्रुल ईमान, मेरे नबी ने कहा कि पाकी आधा ईमान है, हमारे ईमान का हिस्सा है, कपड़ों में पाकी, जुबानों में पाकी, गंदी बातें हम लोग नहीं करते, गंदी बातें, गंदे अल्फाज, गंदा स्टाइल, गंदा एक्सप्रेशन, वी डोंट यूज इट, हमारी जुबानों में पाकी, हमारे कपड़ों में पाकी, हमारे मुआमलात में पाकी। يحل لكم الطيبات ويحرم عليكم الخبائث ويضع عنكم الأغلال, तुमको पाक चीजें, हमारे खाने वाली चीजें पाक, जान बद जानवरों को, कीड़ों को, मकोड़ों को, चमगादड़ों को हम लोग नहीं खाते, सांपों को, बिच्छों को नहीं खाते, हम लोग घास खाने वाले जानवर को खाते हैं, गोश्त खाने वाले जानवरों को नहीं खाते हम लोग, अल्हम्दुलिल्लाह साफ, और वो भी पूरी बीमारियां जानवर के खून में होती हैं तो जुबा कर देते हैं तो पूरा जानवर हिल हिल के पूरा खून निकाल देता है, तो साफ गोश्त يحل لهم الطيبات, तो हमारे खाने में पाकी, हमारे मामलात में पाकी। अल्लाह के रसूल ने फरमाया जुम्मा को आओ तो गुस्ल करके आओ, गुस्ल यौम जुम्मा के वाजिब अला कुल मुहतलिम, क्यों जुम्मा के दिन, इसलिए कि 10 लोग 20 लोग 25 लोग 50 लोग बैठे रहते हैं सब लोग, तो सबकी बॉडी से अगर थोड़ी थोड़ी सफाई अगर हो जाए तो ठीक है, अगर सफाई ना हो थोड़ी थोड़ी मिलके फिर अगर आप दाखिल होंगे रूम में तो नहीं बैठ सकते, आपको तजुर्बा होगा बस दफा इलाकों में, लेकिन मस्जिद में इतने लोग भी जाओ दाखिल हो तो खुशबू है,
तो मेरे नबी अकरम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये चीज़ें हैं। मेरे नबी ने खाने के आदाब सिखाए, पीने के आदाब सिखाए, लेटने के आदाब सिखाए, सब हमारे लिए। मैं तो अभी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आदाब पे अमल करने से सुन्नत में कितना सवाब है, कितना अजर है, कितना जन्नत का है, वो नहीं बोल रहा हूँ मैं। आप तो बोलेंगे अरे मौलाना लोग खाली सवाब सवाब की बातें करते रहते हैं, अरे वो हमारी आखिरत है, वो तो करना ही है। मैं तो आप लोगों को, नौजवान बच्चों को, न्यू जनरेशन को ये सिखाने के लिए आया कि कंसिडर इट, थिंक अबाउट इट, मेक सम रिसर्च, मेक सम एनालिसिस, व्हाट द प्रॉफिट हैज टॉट, व्हाई इज द सो ग्रेट पर्सन, व्हाई ऑल द ह्यूमैनिटी बिलीव इन हिम, व्हाई ऑल द पीपल कांट चैलेंज हिज अखलाक, हिज टीचिंग्स। ये थोड़ा सा सोचो न्यू जनरेशन और अपना ईमान, अपना कॉन्फिडेंस। द बेस्ट लीडर ऑफ द वर्ल्ड, द बेस्ट टीचिंग्स ऑफ द वर्ल्ड, सबसे अच्छी तालीमा, सबसे अच्छा आदमी, सबसे बेहतरीन आदमी, इन्नक लाला खुलुक नादीम, अखलाक के ऊंचे दर्जे पे। तो मेरे नबी की सुन्नतें, मेरे नबी की तालीमात जितना बोलो काफी है, सारी इंसानियत के लिए भलाई ही है, बरकत ही बरकत है। मेरे नबी ने वो जमाने में पड़ोसियों के हकूक सिखाए, मेरे नबी ने वो जमाने में जानवरों के हकूक सिखाए, मेरे नबी ने वो जमाने में गरीबों और यतीमों के हकूक सिखाए, मेरे नबी ने वो जमाने में जंग के आदाब सिखाए। क्या कुछ नहीं सिखाया मेरे नबी ने। इंसानियत, माँ बाप के हकूक, बच्चों के हकूक, बीवी के हकूक, शोहर के हकूक, रिश्तेदारों के हकूक। हम ही हैं नादा जो नबी से मुंह मोड़ के चले गए, ना हम दीन के रहे ना दुनिया के रहे। दूसरों के पास तो नबी नहीं है, दूसरों के पास तो इस्लाम और ईमान नहीं है, तो उन लोगों ने अपने तौर से कुछ बना लिया, उसको मान लेते हैं कम से कम। हम लोगों ने नबी को छोड़ दिया तो फिर पकड़ा क्या, ना इधर के रहे ना उधर के रहे। मेरे नौजवान दोस्तों, मेरे नौजवान भाइयों, मेरी अजीज बहनों, मैं पैगाम जो लेके आया सिंपल, मेरे नबी अजीम है, उनकी तालीमात सारी इंसानियत के लिए दुनिया में भी मुफीद और आखिरत में भी मुफीद। उस पर अमल करोगे, हमारी दुनिया भी बनेगी, आखिरत भी बनेगी। अल्लाह ताला के नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने कामयाबी का जरिया बनाया, तरक्की का जरिया बनाया, स्टैंडर्ड अखलाक का जरिया बनाया। उनके अखलाक को मान लो, उनके अखलाक को लोगों ने किताबें लिखी, अदब अल अदबुल मुफ़रद इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की किताब है, इमाम बहे की किताब है अल अदब। अदब बोले तो एटिकेट्स, आदाब, अखलाक, मैनर्स। आपके बच्चों को आप सिखाते नहीं जूता ऐसा पहनना, कपड़े ऐसा पहनना, टाई ऐसा लगाना, ऐसा मुस्कुराना, लोगों से ऐसे बातें करना। आपने भी सिखाए तो बच्चा आपका जॉब के लिए गया तो कंपनी वाले सिखाते, नहीं तो निकाल देते नहीं सीखे तो। उसको बोलते एटिकेट्स। मेरे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किताबें हैं आदाब। आपने क्या क्या सिखाया, खाने के आदाब, पीने के आदाब, उठने के आदाब, चलने के आदाब, हाथ मिलाने के आदाब, छींकने के आदाब। तो मेरे दोस्तों, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सुन्नतें हैं, उस सुन्नतों को ढूंढ ढूंढ के पढ़ो, सीखो, अमल करो, उसके ऊपर अपने दुरुस्त कायम करो, बयानात कायम करो। ये सोशल मीडिया पे और ये सारी चीज़ों पे खामखा के टाइम ज़ाय करने के बजाय दो चीज़ें करो सिर्फ, बहैसियत मुसलमान, बहैसियत सुन्नत के मानने वाले, बहैसियत दीन के मानने वाले, नबी की सुन्नतों को रोज़ाना सीखते जाओ, पढ़ते जाओ, मुताला करते जाओ, उलमा से सीखते जाओ, ताकि भूल ना जाओ खाने के आदाब, उठने के आदाब, बैठने के आदाब, मियाँ बीवी के, शोहर के, घर के आदाब। ये रिवीजन करते जाओ और फिर उस पर अमल करते जाओ। بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر الله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين اللهم انصر نبيك محمدا صلى الله عليه وسلم اللهم انصر نبيك ودينك واولياءك يا رب العالمين اللهم اعنا ولا تعن علينا وكن معنا ولا تكن علينا اللهم اللهم اعنا ولا تعن علينا وكن معنا ولا تكن علينا اللهم تقبل صيامنا وقيامنا يا رب العالمين موسم سرما کا ہے اور ہمارے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین جب سرما کا موسم آتا بولتے یہ مومنوں کے لیے غنیمت ہے, رات لمبی ہو جاتی تو وہ تہجد کے لیے ٹائم ان کو مل جاتا اس لیے کہ نیند مکمل ہو جاتی اور دن چھوٹا ہو جاتا تو وہ لوگ روزہ رکھتے. طال لیلہ فقام وقصر نہارہ فصام, چھوٹے دن ہی روزے رکھو, اپنی زندگی کو اللہ سے جوڑو دوستو اور بھائیو, رسول اللہ سے جوڑو, اپنی دنیا اور آخرت بنے گی. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أعلى وأكبر. أقيموا الصلاة.